नमस्ते दोस्तों, ये BS6 ग्लैमर बाइक है जो कि हमारे पास सर्विस के लिए आया हुआ है। ये बाइक का जो कस्टमर है उनका कंप्लेन है कि बाइक का हेड में बहुत ही ज़्यादा साउंड होता है। तो हम इसका ऑयल फिल्टर चेक करेंगे, अगर ख़राब निकला तो उसे चेंज करेंगे। तो ये गाड़ी का ऑयल फिल्टर बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गया है। अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं बहुत ख़राब हो गया है, इसलिए ये हेड में ऑयल ठीक से पास नहीं कर पा रहा है और हेड में साउंड आ रहा है। तो इसका ऑयल फिल्टर हम चेंज करेंगे। ये ओरिजिनल जेन्युइन हीरो का ऑयल फिल्टर है जो कि हम इसमें लगाएंगे। इससे पूरा हेड में ऑयल सर्कुलेट होगा अच्छे से। अगर आप भी अपना बाइक का सर्विस करवाते हो तो ध्यान दीजिए, ये ऑयल फिल्टर हर बार हर सर्विस में चेंज करना ज़रूरी है। और ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू।